ममता जी, मैंने आज आपके लिए बड़े प्यार से एक शायरी स्टेटस बनाकर लाया हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ ममता जी आप ये शायरी बहुत ही अच्छा लगेगा। आप वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। कि किसी न किसी को एतबार हो जाता है, एक अजनबी सा चेहरा यार हो जाता है। कि किसी न किसी से किसी को प्यार हो जाता है, एक अजनबी सा चेहरा यार हो जाता है। खूबियों से नहीं होती मोहब्बत हमेशा, कि खूबियों से नहीं होती मोहब्बत हमेशा, किसी की कमियों से भी कभी कभी प्यार हो जाता है। कि किसी की कमियों से भी कभी कभी प्यार हो जाता है। मिस यू ममता जी।